तो गाइस इन कंटिन्यूशन फ्रॉम यस्टरडे आज हम एक नई जगह एक्सप्लोर करने जा रहे हैं, सिया रानी वाटरफॉल। देखते हैं कैसा रहेगा। जैसा कि मैंने कल भी बताया था, कांकेर itself ब्यूटीफुल है, एक हिल स्टेशन की तरह। लेट्स सी क्या भी होता है, कैसा एक्सपीरियंस रहता है। वैनिला बादल है।